बम्बई से आया मेरा दोस्त, दोस्त को सलाम करो। सात समंदर पार गई मैं, सब कुछ तुझ पे हार गई मैं, खुद ही खुद की नहीं। आज आप सभी को फिर से स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम सीओसी पे एक पेट की आवाज़ सुनाने जा रहे हैं आपको। चलो हम पहले शुरुआत क्वीन का पेट यूनिकॉर्न से शुरू करते हैं। देखो ओ गाइस, उसकी आवाज़ सुनो गाइस कैसी है। अब चलो हम रॉयल चैंपियन का पेट का आवाज़ सुनते हैं गाइस। भाई इसकी आवाज़ तो सेम कुत्ते जैसी है भाई। चलो अब हम सुनते हैं गाइस इनकी पेट की आवाज़। इसकी आवाज़ थोड़ी सी कम है। हम सुनते हैं वार्डन की पेट की आवाज़। इसकी आवाज़ गाइस, पर मुझको तो गाइस क्वीन का पेट की आवाज़ ओपी लगी। देखो गाइस जैसी आवाज़ है गाइस। मैंने आपको वीडियो डाला था पेट हाउस खोलते वक्त, और अब मेरा देखो गाइस, अब मैंने पूरा पेट खोल चुका है गाइस। देख लो गाइस, ये है रॉयल चैंपियन का पेट। देख लो गाइस, इसका डैमेज देखो गाइस, ये 2 लेवल का है, 160 है गाइस। इसका हिट पॉइंट देख लो गाइस, 2800 है। इसका टारगेट ग्राउंड टारगेट है गाइस। ये डैमेज सिंगल डैमेज करता है। और देखो ये है हमारा वार्डन का पेट। इसका डैमेज देखो गाइस 100 ओपी है गाइस। इसकी हिट पॉइंट 1600 ठीक ही है। ये टारगेट, इसका टारगेट गाइस ग्राउंड एंड एयर है। इसका टाइप भी सिंगल है भाई गाइस। ये देखो हमारा ये किंग का पेट है गाइस। वैसे तो ये ओपी दिख रहा है। देखो गाइस, इसका डैमेज 60 है। लाइफ देखो भाई सेम किंग जैसी 4750 है गाइस। इसका टारगेट पे ग्राउंड है गाइस। ये मेन वाल बस्ट करता है गाइस। ये हमारा हाई वोल्टेज है, हाई वोल्टेज नाम ही देखो गाइस, हाई वोल्टेज। ये हमारा हाई जंप पर उठता है गाइस। ये हमारा क्वीन का पेट यूनिकॉर्न देख लो गाइस। ये इसको कहते हैं पर्सनल हीलर गाइस। ये जिसके पीछे लगाया उसके पीछे लगता है गाइस। इसका देखो हील 50 है गाइस, और इसका हिट पॉइंट है 1400। ग्राउंड एंड एयर दोनों को हील करता है। हम इसको चेंज भी कर सकते हैं ऐसे क्लिक कर कर। अगर इसको ऐसे कर दिया जाए तो किसी में नहीं लगेगा, और हमें जिसमें लगाना है उस पर क्लिक करके ऐसे भी कर देते हैं। अब हम इसको रॉयल चैंपियन में कर देते हैं। ये हमारे रॉयल चैंपियन में लग गया, और इसको हम देखो गाइस ऐसे चेंज भी हो जाते हैं। जैसे इसको वार्डन को करने के लिए पहले ऐसे करना है, दोनों को अनचेंज कर दो गाइस। इसमें लगाते थे हम इनको, और इसमें वार्डन। देखो गाइस ऐसे चेंज करते हैं। आपको कैसा लगा ये वीडियो? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दो, हमारे सब्सक्राइब कर दो, इस वीडियो को शेयर कर दो। थैंक यू गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो में। अकाल मृत्यु मरता काम करता जो चंडाल का, काल उसका क्या बिगाड़े भक्त जो महाकाल का। अकाल मृत्यु मरता काम करता जो चंडाल का, काल उसका क्या बिगाड़े भक्त जो महाकाल का। अकाल मृत्यु मरता काम करता जो चंडाल का।